सर्दियाँ जा चुकी थी कैनेडा में लेकिन आसमान फिर भी बादलों से थका हुआ है आज तीसरा दिन है जब बारिश भी हो रही थी और दूसरी तरफ से बर्फ़ भी आ रही थी बड़ा खूबसूरत मंजर था जब बारिश रुक गई तो मैंने देखा घास के ऊपर बर्फ़ की चादर लिखी हुई थी लेकिन हल्की वाली जो तकरीबन शाम तक सुबह से शाम तक ट्रेनों अब मैं जा हूँ। अब मेरा मूड नहीं कि मैं दूध गाने में सफर करूँ इसलिए आज मैंने क्षेत्र का इंतजाम किया है लेकिन रास्ते में दर्फ़ हरे भरे नहीं हैं सब ऐसे ही पड़े हैं उर्दू तो में कहते हैं जिन बर बर्खों पर पटे नहीं होते उनको है पढ़ाकर लग रहा है, लेकिन बाहर आज कम अज़ कम सर्दी चली गई है और घास भी अभी ही है चारा सीधा ज़रा ज़रा सी हरी कोपले आई है तो ये मई तक जाती है मई जून तक चल आएगा सब्ज़ा मैंने अपने सफ़र के लिए डिफरेंट रास्ता अख्तियार किया है मैं अक्सर जाती हूँ जब बस का कर सफ़र करती हूँ मैं ब्रैमली से मैं ब्रैमली गो स्टेशन जाती हूँ ब्रैमली वेस्ट बाउंड से बैमली गो स्टेशन जाती हूँ वहाँ से जो ग्रीन बस है गो बस वो तकरीबन दस मिनट में पहुँचा देती है निश्चित का लेकिन मैंने अब तक यहाँ पर दिन हो गए आज तक मैंने ब्रैमटन गेट वे नहीं देखा है तो आज मुझे ब्रैमटन गेट वे देखना है और उसका रूट देखना है कि वहाँ पे कौन कौन सी सवारियाँ जाती हैं मुख्तलिफ़ तो सिमतों में ताकि अगर तो मैं कभी इरादा बनाऊँ दूसरे शहरों का बाय तो वो बस तो मुझे परेशानी ना हो मेरे पास तो पहले से लिखा हुआ हो कि कौन सी बस किस तरह से कहाँ से कौन से प्लेटफॉर्म से मिलती है अगर आपको मालूम है यहाँ के बस सिस्टम तो आपको तो कोई परेशानी नहीं होगी आप बस घर से निकलते हुए लिख लीजिए छोटे से पेपर पर कि कौन सी बस कहाँ जाएगी आपकी मंजिल कहाँ होगी तो आपको तो बिल्कुल परेशानी नहीं होगी टाइमिंग ज़रूर लिखेगा क्योंकि बाद बसें दोपहर तो के बाद तीन तीन घंटे का ड्यूरेशन देती हूँ ये बड़ी बोलियत की बात हो जाती है अगर मुसाफिर को मालूम ना हो एक दफ़ा यहाँ के जब यहाँ आइए और तो फिर अपने आप को राज़ी कर लीजिए कि यहाँ के सिस्टम में किस तरह से आपको एडजस्ट होना है आ तो है दुनिया आ रही है, खिलकत चली आ रही है पूरी दुनिया का एट्रैक्शन कैनेडा में आ गया है मुझे नहीं पता क्यों क्योंकि यहाँ भी कोई दूध की नहरें नहीं बह रही हैं दूर शहर की तो उसी तरीके से मेहनत करनी होती है जैसे पाकिस्तान में ये करनी होती है हाथ दौड़ दिल्ली में जीना इधर उधर पचासों जगह तब जाके मिलती है जॉब और ये आपकी लगते कि कैसे मिले बड़ा अच्छा है फिर जाके कर कदम जम जाते हैं जब एक दफ़ा कदम जम जाते हैं तो फिर वो अल्लाह ताला हाथ पकड़ लेता है आपका। हर कोई शख्स जो खत्म करना चाहे अल्लाह ताली उसके हाथ पकड़ता है लेकिन स्ट्रगल के बाद ये नहीं है कि ने हथेली पे आपको जॉब दे दिया आप करने रखें सख्त मेहनत बस को नीचा कर दिया है ताकि बुजुर्गों का खास ख्याल रखा जाए चाहे कितनी देर लगे लेकिन बस रुके रखी हाल ही में एक नौजवान मनत बुआ है स्कॉटलैंड कम्युनिटी का मैं उसके लिए बहुत तफसील तो नहीं बता सकती हूँ क्योंकि तो अभी मैंने थावरी उसे फावर ही पढ़ा नहीं है लेकिन उसने भी बताया है कि उससे भी कितना ज़्यादा नस्ली इम्तियाज़ का भी सामना करना पड़ा इस्ट्रगल भी करनी पड़ी उससे कॉल सेंटर में भी उसने जॉब की अला तालीम के बावजूद वो तालीम हासिल करता रहा और ज़माने के सर गो के साथ लड़ाई करता वो तरक्की की राह पे गामजन रहा हालाँकि हालांकि उसको नफली इम्तियाज़ का सामना था लेकिन उसने अपने आप को समाज में खड़ा कर दिया और आज दुनिया का बहुत दिल्ली बनके बन के नजीर में शामिल हो गया ये पाकिस्तानी नौजवान तो की मैं तफी उनकी वीडियो बना के डालूँगी वीडियो भी डालूंगी और अपना ब्लॉग भी देखूँगी पाकिस्तानी नौजवानों की जद यिए रेड बटन लगा रहा है बस ये रेड बटन दबाते हैं तो फिर ड्राइवर को पता चल जाता है लेकिन आपको पहले तो दबाना होता है यानी जो आपका स्टॉक है ना एन उससे पहले कुछ सेकंड पहले ताकि बस रोकी जा सके अगर आपने बिल्कुल करीब से बस स्टॉप को दबाया तो नहीं फिर नहीं रोकेगा फिर अगले स्टॉप में आपको အော်လာဝိခန့်ဆဲဘတ်လိလိယောရီ